झारसुगुड़ा पुलिस द्वारा विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होती 5 जन गिरफ। गत संध्यारे बेहरामाल छकरे पुलिस गाड़ी जांच बेले एक बोलेरो को अटकाई से भर्ती होता 1200 लिटर कफ सिरप जबत करने सह 5 जन को पुलिस गिरफ कर अभियुक्त को आज कोर्ट चलाण कर पुलिस। गिरफ 5 जन शेख हमजाद, अंकुश भगत, अमित साहू, मोहम्मद गुलाम अशरफ, भरत सिंह यादव। खूब शीघ्र किंगपिन धरा पड़िबो बोली एसपी कहते। झारसुगुड़ा कफ सिरप कारोबार को नहीं पूर्व न्यूज 7 कहता स्टिंग ऑपरेशन। जो बोलेरो गाड़ी धराला OR23D8598 गाड़ी ता सहित 5 जन थिले जो माने कि अन्य केसेस रे मध्य प्रीवियस NDPS केसेस मध्य इन्वॉल्व अछंती सेमानक ठारू ए 1200 बोतल विन सिरेक्स बोली ना रे लिखाई थिबा जोटा कि बहुत निद देखाए एवं निद लगे से सिरप गुड़ाक से नहीं आसुले से समस्त धराई।